So today we are just a minute to, I have to share the screen with you all. Just a minute, I'm sharing the screen. I'm sharing my whiteboard with you all. Okay. Today we are going to read, that is the second lecture. Today we are talking about the second lecture of HPP products and their elimination. Ma'am, you are not clearly audible. I'm not audible? All of you are not audible? Voice is breaking in middle. I am audible or not? First of all, tell this stop the recording. Bachcha, let me first confirm if I am audible or not. To read about excretory products, excretion, excretion and excretory products. So basically, what is excretion? Excretion is the removal of metabolic waste from the body. There are many metabolic waste ranging from your carbon dioxide, water. Carbon dioxide and water, these are the metabolic waste of carbohydrates and fat metabolism. Carbohydrate and fat metabolism. But when we talk about the nitrogenous waste, they come from the metabolism of protein or either nucleic acid. So basically, as we had learned in the previous lecture, that your amino acids or the proteins which are not immediately used by the body, they get converted into usable organic form. That means by the process of deamination, that means the removal of ammonia, and can be stored or immediately used in the form of energy. So, सबसे ज्यादा जरूरी जो होती है वो होता है nitrogen. के मेटाबॉलिक वेस्ट जो होते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट जो होते हैं, दैट कम्स फ्रॉम द मेटाबॉलिज्म ऑफ ईदर प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड, उसको रिमूव करना. सो बट योर एक्सक्रीशन, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द एक्सक्रीशन? सो डेफिनेशन ऑफ द एक्सक्रीशन इज बेसिकली रिमूवल ऑफ मेटाबॉलिक वेस्ट from the body. So these are basically two. Agar main bolu ki carbon dioxide and water, they are also the metabolic waste. So these carbon dioxide and water, they are the metabolic waste of carbohydrate and fat metabolism. Ye kiska metabolic waste hai? Metabolic waste of carbohydrate and fat metabolism. And if we talk about the nitrogenous waste, so these nitrogenous waste, it comes from metabolism of protein and nucleic acid metabolism. So excretion, we all know from early classes, बहुत सारे पहले भी हमने पढ़ा हुआ है कि what is basically excretion. So it's the removal of the waste. So what are the various excretory products? What are the various nitrogenous waste which are being produced in animals and which have to be removed from the body? So when we talk about the nitrogenous waste, then there are three types of elimination of the substances from this body. अभी ये आते किधर से है? अगर मैं कह रही हूँ कि हमारे बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड भी मेटाबॉलिक वेस्ट है, वाटर भी मेटाबॉलिक वेस्ट है, बहुत सारे आयंस भी हैं, इधर सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, फॉस्फेट, सबस्ट्रेट,
सल्फेट के इतने सारे मेटाबॉलिक वेस्ट है एज वेल एज द नाइट्रोजनस वेस्ट. तो ये सारे कहाँ से आते हैं? दे कम्स फ्रॉम द प्रोसेस ऑफ मेटाबॉलिज्म और एक्सेस इंजेशन. अगर हम बहुत ज्यादा इंजेशन के आपने डाइजेशन पढ़ लिया है, एक्सेस इंजेशन या फिर बाय द प्रोसेस ऑफ मेटाबॉलिज्म, दीज सब्सटेंसेस आर बीइंग एक्यूमुलेटेड इन द बॉडी ऑफ द एनिमल. सो अलॉन्ग विद दीज देयर आर मेनी वेस्ट. अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकती हूँ, बहुत सारे आयन्स हैं, फॉस्फेट्स हैं, सल्फेट्स हैं, उन सबको रिमूव करना है. So basically these substances, they are to be removed, totally removed होते हैं, or they can be removed partially, conversion होता है partially and they can be removed. So basically if we talk about the animals, so in animals these nitrogenous waste products are of three major types. If we talk about the nitrogenous waste, so they are basically of three major types. तो वो थ्री मेजर टाइप्स के जो हमारे नाइट्रोजिनस वेस्ट बॉडी में प्रोड्यूस्ड होते हैं, मेजर, वी आर टॉकिंग अबाउट द मेजर. अलोंग विद दिस मेजर नाइट्रोजिनस वेस्ट देयर आर मेनी माइनर एंड अदर नाइट्रोजिनस वेस्ट आर आल्सो, बट व्हेन वी टॉक अबाउट द मेजर देन द थ्री मेजर नाइट्रोजिनस वेस्ट, मेजर नाइट्रोजिनस वेस्ट आर, first is your ammonia, second is your urea, and the third is your uric acid. These are the three major nitrogenous waste in animals. In animals, animals में ये three major nitrogenous waste हैं. Now, इन तीनों को अगर आप कंपेयर करोगे, क्वेश्चन आता है, तो दिस इज इंपॉर्टेंट. विच इज द मोस्ट टॉक्सिक, विच इज द मोस्ट टॉक्सिक, तो योर मोस्ट टॉक्सिक नाइट्रोजिनस वेस्ट इज योर अमोनिया. अमोनिया इज मोस्ट टॉक्सिक एंड ऑल्सो अमोनिया रिमूवल फ्रॉम द बॉडी और इलिमिनेशन फ्रॉम द बॉडी ऑफ द एनिमल्स रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ वॉटर, लार्ज अमाउंट ऑफ वॉटर भी चाहिए इसको, रिक्वायर्स लार्ज अमाउंट ऑफ वॉटर. देन द सेकेंड वन इज योर यूरिया एंड द थर्ड वन इज योर यूरिक एसिड. सो if we compare with these two, 1, 2 and 3, so this is the most toxic and your uric acid is the least toxic, is the least toxic. And its removal required the minimum amount of water. Minimum amount of water. तो ये आपको याद रखना है, यूरिया इन दोनों के बीच में आता है, ये सबसे ज्यादा टॉक्सिक है, सबसे ज्यादा वाटर चाहिए इसको. तो इफ यू कैन से कि द मेजर नाइट्रोजनस वेस्ट एज अ अमोनिया इज यूजुअली फाउंड इन एनिमल्स विच आर एक्वेटिक इन नेचर. जब एनिमल्स एक्वेटिक थे, बहुत सारे जो एक्वेटिक एनिमल्स है जिनके पास एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर है, उनमें रिलीज होता है नाइट्रोजनस वेस्ट इन द फॉर्म ऑफ अमोनिया. नाउ लिसन हियर वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग. Now, from the aquatic part, when the animals moves towards the terrestrial adaptation, जब वो water से aquatic life से धीरे धीरे terrestrial life में भी को में जाने लगे, तो what happens? उनको adapt करने के लिए terrestrial adaptation की necessity थी, necessitated the production of less toxic substances. जब वो ammonia, which is aquatic, से terrestrial adaptation के तरफ move कर रहे थे, तो there is a necessity for the production of a lesser toxic nitrogenous waste like urea and uric acid for conservation of water. So if there is a question, if ammonia is the nitrogenous waste in aquatic animals, why there are two other nitrogenous wastes such as urea and uric acid? So the exact answer for this question is that terrestrial adaptation. Terrestrial adaptation. इसके दो रीजन थे, एक क्या था कि लेस टॉक्सिक होना चाहिए,
as well as require lesser amount of water. That means water conservation, for conservation of water. These are the two important things. Terrestrial adaptation, this is one point. And the second point is conservation of water. Ma'am, can you repeat the question? Yes, Bachcha? Can you repeat the question? Yeah. Can I repeat the question? Yeah, sure. If question comes, which of the following is the most toxic? Ammonia, urea, uric acid, you have to arrange it. So first you will write the ammonia, then you will write the urea, and then you will write the uric acid, because uric acid is the least toxic, and here I am looking the most toxic. So 1, 2, and 3, this is the order in relation to the toxicity. Now the second question, which may be asked in the examination or sometimes it's being asked, out of when ammonia is one of the major nitrogenous phase, then what is the need of the urea and the uric acid? Ye dono kyun thi, kyun zarurat padi hame usse ammonia ko convert karke urea aur uric acid banane ki. So the two important point related to this is that terrestrial adaptation, kyunki ammonia ko remove karne ke liye from the body require a large amount of water, so it's basically found in aquatic animals. So ड्यूरिंग द टेरेस्ट्रियल एडेप्टेशन, जब एनिमल्स टेरेस्ट्रियल एडेप्टेशन भी करने लगे, धरती पर भी रहने लगे, अर्थ पर सर्वाइव करने लगे, सो फर्स्ट टेरेस्ट्रियल एडेप्टेशन एंड सेकेंड इज द कंजर्वेशन ऑफ वॉटर एंड ऑल्सो लेस टॉक्सिक सब्सटेंसेस. देर आर टू अदर मेजर नाइट्रोजिनस फेज, दैट इज यूरिया एंड यूरिक एसिड. नाउ इट्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस मैम. यस मैम. यस, वेरी गुड. लेट मी सेव इट. Now here comes the question. Now here comes another question. How this amino acids, which is the base of your proteins, pichli class mein bhi maine bataya tha, why deaminate amino acids? Kyun hame amino acids ko hi deaminate karna hota hai? The exact meaning of deamination is removal of amine group, NH2 ko remove karna. Ammonia gets converted into urea or uric acid. So deamination kyun hai? Why amino acids are deaminated, not carbohydrate and fats? So another question that arises here, why amino acids deaminated? So इससे related भी हमने पहले पढ़ा है कि animal body can store fat and carbohydrates, but they are unable to store protein or amino acids. They can store the metabolic products or they can store the fat and the carbohydrate, but they cannot or they are unable to store proteins or amino acids. Therefore, these amino acids that the body cannot utilize immediately. अगर हमने protein diet ली है, हमने उसको immediately as a source of energy use कर दिया, तब तो ठीक है. But if amino acids that the body cannot utilize immediately are deaminated, that is their amino group are removed. So amino groups ko, amino acids ko kyun deaminate karte hain? Because body cannot, sorry, इमीडिएटली यूज नहीं कर सकते, उसको करते हैं. Why amino acid deaminated? Because some proteins or amino acids which are not utilized immediately. Utilized
utilize immediately. Gets because some of proteins or amino acids, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने जो भी protein और amino acids diet में लिया है वो सारे deaminated हो जाते हैं immediately अगर आपके body ने उसको use कर लिया तो ठीक है but our body cannot store protein or amino acids so proteins or amino acids which are not utilized immediately by the body are deaminated that is removal of amino groups और जो remaining जैसे ही इससे amino deaminated मतलब removal of amino group and as soon as the amino group is removed the organic acid that is being formed in the process the remaining organic acid may be used directly in this form or can be stored by the body that means hum isko directly nahi utilize kar sakte the to humne isko convert kar diya so conversion kaise hua by the removal of the amino group but if the question comes ki is the deamination of the fat and the carbohydrates are also essential no absolutely not because we can store animal body can store fat and carbohydrate but they are unable to store protein or amino acids clear to all of you yes ma'am okay. Now we will learn nitrogenous waste products kon kon se hain abhi to maine sirf aapko introduction diya ki ammonia hota hai urea hota hai uric acid hote but apart from these three there are two more types of nitrogenous waste which also comes under the major kisi kisi book mein aapko major mein dikhega one is amino acids and the another one is guanine amino acids and guanine so first we will start with the ammoniatalism, ureotalism and uricotalism. ये जो भी talism word लग रहा है ना तो it's the process of elimination of the excretory product in the form of either ammonia. अगर ammonia के form में हम remove करते हैं from the body तो हम उसको बोलते हैं ammoniatalism. अगर urea के form में करते हैं तो बोलते हैं ureotalism. और अगर uric acid के form में करते हैं तो बोलते हैं uricotalism. बट अगर एनिमल्स के बेसिस पे आप इसको कन्वर्ट करोगे तो द एनिमल्स विच एक्सक्रीट अमोनिया वो एनिमल्स जो नाइट्रोजनस वेस्ट को अमोनिया के फॉर्म में एक्सक्रीट करता है उसको हम बोलते हैं अमोनोटेलिक जो यूरिया के फॉर्म में करते हैं वी ऑल्सो द मैमल्स ऑल्सो द मैन ऑल्सो द एनिमल्स विच एक्सक्रीट यूरिया आर कॉल्ड यूरियोटेलिक एंड द एनिमल्स विच एक्सक्रीट यूरिक एसिड आर called uricoteric so ye teeno bhi important cheez hai jo hame remember karna hai now we will discuss about classification of animals on the basis of excretory products to uske alawa main aapko ye bata dun pehle bhi maine aapko bataya hai ki jab hum major aur minor mode of excretion ki baat karte hain to we divide it like this modes of excretion mode of excretion so basically they are divided into two major part one is your major and the other one is your minor one is your major and the other one is your minor in major The three major nitrogenous waste अभी मैंने आपको पीछे भी बताया in the form of ammonia हम excrete करते हैं body से and that is known as ammonotelism in the form of urea also जब भी telism word लगा है बच्चा इसका मतलब है the process of excretion but if you talk about the animals which excrete the nitrogenous waste in the form of ammonia that animal is known as amenotelic wo bhi main likh ke aapko bata dungi
amenotelism. Second is one ureotelism. And the third one is your uricotelism. The minor nitrogenous waste is your amenotelism. ये amenotelism किधर से आता है? It comes from as an excretory waste of amino acids. Amino acids से आता है बच्चा. तो amino acids की जब हम बात करते हैं तो amino acids के form में हमारा आता है amenotelism. And this is basically found in invertebrates. ये हमें invertebrates में देखने के लिए मिलता है, not in vertebrates. तो one is your amenotelism. This type of nitrogenous waste excretion is found in invertebrates, certain invertebrates such as mollusks, echinodermata, उनमें हमें देखने के लिए मिलता है. ये एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए कि इन विच, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद होना चाहिए, इन सर्टेन इनवर्टिब्रेट्स, नॉट वर्टिब्रेट्स, सर्टेन इनवर्टिब्रेट्स लाइक मोलस्क्स एंड एकाइनो ये सारे डिफरेंट एनिमल्स के बारे में, एनिमल किंगडम का जो डिफरेंट क्लासिफिकेशन हुआ है वो भी एक चैप्टर है हमारा 11th क्लास में. वहां पर आप इनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जब भी पढ़ोगे, मोलस्क के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, एकाइनोडर्मेटा के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, वहां आप ये आपको देखने के लिए मिलेगा. सो बट यू हैव टू रिमेम्बर की सर्टेन इनवर्टिब्रेट्स लाइक मोलस्क एंड एकाइनोडर्मेटा, what they do, they excrete excess amino acids as such. वैसे का वैसा remove कर देता है, उसको convert नहीं करता है. So amenotelism कैसा way है, process excretion का, process of excuse me ma'am. Yes बच्चा. Ma'am, is this a phylum, that mollusca and echinodermata? Yes. एनिमल किंगडम में जब भी आप पढ़ोगे वहां आपको ये मिलेगा. वहां पे आप देखोगे इनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स. सो दे आर बेसिकली द डिफरेंट, जैसे हम प्लांट में फाइलम बोलते हैं वैसे हम एनिमल में किंगडम बोलते हैं. क्लियर? यस मैम. तो जब हम एनिमल किंगडम के डिफरेंट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे वहां पर आपको ये डिफरेंट टाइप के एनिमल्स के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा. तो ये इनवर्टिब्रेट्स में देखने के लिए मिलता है. एंड अमाइनोटेलिज्म इज द एक्सक्रीशन ऑफ अमाइनो एसिड्स. अपार्ट फ्रॉम दिस अमाइनोटेलिज्म देयर इज वन अनदर टाइप ऑफ माइनर रिमूवल ऑफ द नाइट्रोजिनस वेस्ट. माइनर है ये, बहुत मेजर नहीं है. मेजर में यही तीनों आते हैं द प्रोसेस, दैट इज योर गुआनोटेलिज्म. गुआनोटेलिज्म ये आपको बहुत अच्छे से याद है. आपको पता है अगर मैं इसको सिर्फ गुआनो बोलूं, गुआनिन, यू ऑल रिमेम्बर दैट इज द न्यूक्लियोटाइड, यस और नो? यस मैम. यस, तो बेसिकली इट्स द रिमूवल ऑफ द गुआनिन. सो सर्टेन एनिमल्स सच एज स्पाइडर्स, दे रिमूव amino acid, they remove nitrogenous waste in the form of guanin. So spiders excrete guanin and are said to be guanotelic animals, and the process or the mode of excretion is known as guanotelism. So guanotelism ye ek aisa excretory product ka method hai, process hai, which excretes guanin, and it's basically found in spiders and penguins. Spiders and penguins. And the name से ही हमें पता चल रहा है process of excretion of guanin. And what is guanin? Guanin is your nucleotide. बोल सकते हैं वहां न्यूक्लियोटाइड मेटाबॉलिज्म से आ रहा है. सो प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ, यस, गुआनिन.
सो दीज आर द मोड्स ऑफ एक्सक्रीशन, जिसको मैंने मेजर और माइनर में यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, डिवाइड कर दिया है. नाउ वी विल लर्न इन डिटेल. आपको ये एग्जाम्पल्स जरूर याद रखना है. दिस इज इम्पोर्टेंट, दिस इज इम्पोर्टेंट, दिस यू हैव टू रिमेम्बर. और इससे आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, बट ये तीनों जो है ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है. तो नाउ वी विल लर्न इन डिटेल अबाउट दीज थ्री मेजर टाइप ऑफ प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ द नाइट्रोजनस वेस्ट. सो वी विल डिवाइड आवर स्क्रीन इन थ्री मेजर कैटेगरीज. दैट इज योर का क्वेश्चन है. जस्ट अ मिनट मैम, ऑन व्हाट बेसिस आर दे क्लासिफाइड? मेजर और माइनर का मतलब है बच्चा कि मेजोरिटी ऑफ द एनिमल्स दे एक्सक्रीट द नाइट्रोजनस वेस्ट either in the form of ammonia, urea or uric acid. But some animals, only few animals, only few invertebrates, they release the metabolic waste, protein metabolic waste in the form of amino acids and guanine. Clear, Zunaid? Yes, ma'am. Excuse me, ma'am. Yes, bacha. Ma'am, share the pic on WhatsApp. Yeah, sure, I will definitely. So now we will learn in detail about the three major groups. So first is your, on the basis of animals, ki animals ka humne three major types ke animals hain, classification of animals on the basis of excretory products. Classification of animals on the basis of excretory products. ठीक है? So it's basically of three major type: amenotelic, amonotelic. The second one is your ureotelic and the third one is your uricotelic. So as I have previously explained ki jo animals jo excrete karta hai ammonia as a nitrogenous waste are known as ammonotelic. तो ये वो एनिमल्स हैं जो नाइट्रोजनस वेस्ट को इन द फॉर्म ऑफ अमोनिया एक्सक्रीट करता है. सो हियर द एनिमल्स व्हिच एक्सक्रीट्स द नाइट्रोजनस वेस्ट इन द फॉर्म ऑफ अमोनिया दे आर नोन एज अमोनोटेलिक. एंड द एनिमल्स व्हिच एक्सक्रीट द नाइट्रोजनस वेस्ट इन द फॉर्म ऑफ यूरिया दे आर नोन एज यूरियोटेलिक. एंड द एनिमल्स व्हिच एक्सक्रीट यूरिक एसिड आर कॉल्ड यूरिकोटेलिक. यूरिक एसिड. और अगर हम प्रोसेस की बात करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ एनिमल्स, उन एनिमल्स को हम बोलते हैं एमिनोटेलिक, यूरियोटेलिक एंड यूरिकोटेलिक. द एनिमल्स विच एक्सक्रीट अमोनिया, द एनिमल्स विच एक्सक्रीट यूरिया, द एनिमल्स विच एक्सक्रीट यूरिक एसिड. नाउ द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया इज नोन एज अमोनोटेलिज्म, जो हमने पीछे पढ़ा. The process of excretion of urea is called ureotelism and the excretion of uric acid is called uricotelism. So, process ko hum kya bolte hain? Wo bhi main yahan par likh deti hu. Process of excretion of amenotelic animal is known as ammonotelism. Here also the process of excretion of urea, the process of excretion of urea is known as ureotelism. And the process of excretion of uric acid is known as uricotelism. But the animals which excrete nitrogenous waste in the form of ammonia is known as ammonotelic.
और यूरिया को जो एक्सक्रीट करता है उसको यूरियोटेलिक बोलते हैं एंड यूरिक एसिड जो एक्सक्रीट करता है उसको यूरिकोटेलिक बोलते हैं. तो दिस इज द प्रोसेस, द नेम ऑफ द प्रोसेस एंड दिस इज द नेम ऑफ द एनिमल. क्लियर? And please tell that again. Metabolism and adiposism. Okay, I will repeat it again. So, as you have seen here, it's written classification of animals. So, the animals are classified into three major types depending upon the excretory product. So, the animals which excrete ammonia are called ammonotelic. So, ammonia kya karega? Ammonia kaun excrete kar raha hai? So, animals. तो वो एनिमल जो अमोनिया एक्सक्रीट करता है उसको हम अमोनोटेलिक बोलते हैं. द एनिमल विच एक्सक्रीट यूरिया आर नोन एज यूरियोटेलिक एंड द एनिमल विच एक्सक्रीट यूरिक एसिड आर नोन एज यूरिकोटेलिक. बट द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया इज अमोनोटेलिज्म, द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ यूरिया इज यूरियोटेलिज्म एंड द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ यूरिक एसिड इज कॉल्ड यूरिकोटेलिज्म. नाउ इट्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू? Yes, ma'am. Okay. So this is the name of the animals. क्योंकि यहाँ पे लिखा है classification of animals. तो animals जो ammonia excrete करता है वो ammonotelic है. जो urea excrete करता है, देखो यहाँ पर मैंने animal भी लिख दिया है ताकि आपको clear हो. और यहाँ पर मैंने लिखा है process of excretion. Now मुझे लगता है सबको clear है. Yes, ma'am. Now the important thing regarding to this classification are the various examples jo bahut important hai aur jo aapko yaad rakhna chahiye. So what are the various examples of ammonotelic? Ye bahut important question hai. To sabse pehle jo maine aapko bhi piche bataya tha ki ammonia ke excretion ke liye as a nitrogenous waste from the body we require a large amount of water. तो ये बेसिकली एक्सक्रीटरी ऑर्गेनिजम्स में आप एक्सक्रीटरी मतलब एक्वेटिक एनिमल्स में देखने के लिए मिलेगा. सो बेसिकली एक्वेटिक एम्फीबियंस, एक्वेटिक इंसेक्ट्स एंड मेनी बोनी फिशेस. जो तीन एग्जांपल्स हमारे एनसीईआरटी में मेंशन है पहले मैं वो लिखूंगी और उसके बाद और भी कुछ एग्जाम्पल्स लिखूंगी. तो हमारे जो एनसीईआरटी में एग्जाम्पल्स मेंशन है वो एग्जाम्पल्स हैं मेनी बोनी फिशेस. दीज आर द एग्जाम्पल्स which is very important. Many bony fishes, aquatic amphibians, aquatic insects. Aquatic insects, yes. Now, apart from this, अगर हम इसको और डिटेल में रखना चाहें तो हम लिख सकते हैं प्रोटोजोअन्स, जिसका एग्जाम्पल है आपका अमीबा. दे आर ऑल्सो अमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म, दे आर ऑल्सो अमोनोटेलिक एनिमल्स. सो प्रोटोजोआ जैसे कि आपका अमीबा हुआ, पैरामीशियम हुआ, फिर वो सारे प्रोटोजोआ में आ जाएंगे. बहुत सारे स्पॉन्जेस, जिसका एक एग्जाम्पल मैं आपको साइकॉन दे सकती हूँ. फिर जो सिलेंट्रेटा होता है, हाइड्रा होता है, लिवोफ्लू, टेपवॉर्म, एस्कैरिक्स, अर्थवॉर्म, लीच, प्रॉन, ये सारे एनिमल्स जो हैं वो एक्वेटिक होते हैं मोस्टली एंड दे आर अमोनोटेलिक बिकॉज द एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इज योर अमोनिया. सो बेसिकली दीज आर द थ्री मेजर कैटेगरी. बट अपार्ट फ्रॉम दिस आई विल शेयर अ स्क्रीन विद यू ऑल. Let me first complete it. जहां पर मैंने बहुत सारे एनिमल्स हैं वो नाम लिखा हुआ है that you have to remember. Ranging from your earthworm, leech, prawn, hydra, your sponges, amoeba, paramecium, वो सारे हमारे अमोनोटेलिक में आते हैं. Now, if I will talk about the ureotelism, so definitely the mammals, the us, we are also ureotelic. Because the excretory products in mammals, in man also is urea. So the most common examples in case of urea is your mammals. Along with mammals, हमने क्या बोला था? हमें urea और uric acid की जरूरत क्यों पड़ी? Because of the terrestrial adaptation. तो जैसे मैंने यहाँ पर aquatic लिखा है, वैसे ही मैं अब लिख सकती हूँ कि terrestrial amphibians and marine fishes also. Mammals, many
terrestrial amphibians. Amphibians and marine fishes. But when we talk about the ureotelic, तो ये least toxic होता है as well as they are insoluble in water. इसको बिल्कुल water की जरूरत नहीं पड़ती है. तो uric acid as a mean of excretory product is basically being found in reptiles, insects, birds. So the examples are reptiles, birds, insects, snails. Yes, snails also, land snails. Snails. Okay, so these are the major examples. Now अभी अमोनिया के बारे में हमने ये तो पढ़ लिया. मैंने बोला इसको बहुत सारा वाटर चाहिए एक्सट्रीशन के लिए. दैट मींस योर अमोनिया इज रेडिली सॉल्युबल. और ये बेसिकली एक्वेटिक एनिमल में मिल रहा है. हमें देखने के लिए मिल रहा है कि इन एक्वेटिक एनिमल्स द मेजर मेटाबॉलिक वेस्ट इज अमोनिया. एंड अमोनिया इज रेडिली सॉल्युबल इन वॉटर. एंड हाउ दे आर रिमूव्ड? दे आर रिमूव्ड फ्रॉम द बॉडी बाय द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन, ईदर through the body surface or through the gill surface. या तो body surface के through या तो gills के surface के through. तो gills में किसमें होगा? Fish में होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे examples में bony fishes भी लिखा है. So basically ammonia, which is readily soluble, are excreted by diffusion through body surface or through gills in case of fishes. ठीक है, as ammonium ion NH4+. ये एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है आपकी अमोनिया की जो आपको रिमेम्बर रखना है. सो व्हाट अबाउट अमोनिया? अमोनिया इज रेडिली सॉल्युबल एंड एक्सक्रीटेड बाय डिफ्यूजन through body surfaces or through gill. ठीक है, as NH4+ ammonium ion. Now what is the importance of uricotelism jo ureotelic animals mein dekhne ke liye milta hai. So basically iska important characteristic ye hai ki ye jo hai wo bahut zyada soluble nahi hota hai water mein, aur isko readily or less toxic hota hai, isliye isko readily body se remove karna bahut zyada essential nahi hota hai. So basically if you talk, jaise maine yahan par bachcha likha hai mammals, ठीक है, बट समटाइम्स मैमल्स अलोंग विथ यूरिया ऑल्सो एक्सक्रीट यूरिक एसिड. आपने गाउट का नाम सुना होगा, अर्थराइटिस का नाम, गाउटी अर्थराइटिस का नाम सुना होगा, जिसमें जॉइंट पेन होता है ड्यू टू द डिपोजिशन ऑफ यूरिक एसिड. यस और नो? यस मैम. सम एनिमल्स, लिसन केयरफुली, some animals they have dual mode of excretion of nitrogenous waste. Maybe in the presence of excess of water they may be aminotelic, for example earthworm. But agar water ki availability kam hai to wo ureotelism ki taraf excrete karta hai metabolic waste ko. Just like that your mammal is also double mode of excretion. Along with the urea, they can also excrete uric acid in a nitrogenous waste. So mammal also forms some uric acid during breakdown of nucleic acids. But along with this, अगर मैं आपको एक example बताती हूँ, shark. Shark किसमें आएगा? Ureotelic में, ammonotelic में या uricotelic में?
शार्क, शार्क आएगा आपका यूरिया, यूरिया एक्सक्रीट करता है एज अ नाइट्रोजिनस वेस्ट, बट इट स्टोर सम अमाउंट ऑफ यूरिया इन द किडनी मैट्रिक्स, स्टोर करके रखता है इन ऑर्डर टू बैलेंस द ऑस्मोलैरिटी विद द सी वॉटर, क्योंकि हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था, ऑस्मो रेगुलेशन, दैट मीन्स द एनिमल्स विच आर हाईली ऑस्मो रेगुलेटर्स, दे हैव द कैपेबिलिटी और दे हैव द टेंडेंसी टू मेंटेन द रेंज ऑफ द वेरियस सॉल्ट्स एज वेल एज वॉटर. तो इफ वी विल टॉक अबाउट द शार्क विच इज अ यूरियोटेलिक एनिमल, स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिया, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आया है किसी ईयर, so a small amount of urea retained in the kidney matrix of some of these animals to maintain a desired osmolarity, and the most common example is your shark. aur mujhe lagta hai shayad ye NCERT mein bhi mentioned hai, to aapko remember hona chahiye. yes, to yahan par main ek shark mark karke ye likhti hu, jo bhi important cheeze hoti hain wo main aise mark karke likhti hu taki डायरेक्टली आप जब इसको देखो तो आपको ध्यान में आ जाए. सो इन सम एनिमल्स एग्जाम्पल डाल देती हूँ मैं, शार्क, ठीक है. अलॉन्ग विथ दीज एग्जाम्पल्स आई विल शेयर अ स्क्रीन विथ यू, जहां पर मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, ठीक है. शार्क, स्मॉल अमाउंट of urea retained in the kidney matrix to maintain osmolarity with seawater, लिख सकते हो आप, ठीक है, osmolarity with the seawater. Now, ureotelism, जो basically reptiles, insects, birds में देखने के लिए मिलता है, they excrete the nitrogenous waste in the form of, अगर हम uric acid की बात करें तो ये basically paste के form में या फिर semi solid crystalline excrete करता है waste को, semi solid और crystalline waste produced in liver. सॉरी, बेसिकली यूरिक एसिड जो है सेमी सॉलिड होता है, क्रिस्टलाइन होता है, प्रोड्यूस्ड इन लिवर, एंड इट्स एलिमिनेशन इन सच हेल्प इन कंजर्वेशन ऑफ वाटर, क्योंकि ये वाटर इनसॉल्युबल है. तो जैसा हमने पढ़ा था कि व्हाट इज द नीड ऑफ द यूरिया एंड द यूरिक एसिड द अदर फॉर्म ऑफ नाइट्रोजिनस वेस्ट, तो इट इज इंपॉर्टेंट फॉर कंजर्वेशन ऑफ बॉडी वॉटर. बेसिकली यूरिक एसिड को अगर आप देखो तो आपको कहीं पर लिखा हुआ मिल सकता है, इसलिए मैं ये चीज तुम लोगों को बता रही हूँ, किसी क्वेश्चन में हो सकता है, तो कंफ्यूज मत होना कि यूरिक एसिड इज अ कंपाउंड सिमिलर टू प्यूरिन्स फाउंड इन न्यूक्लिक एसिड. सो बेसिकली दिस इज ऑल्सो वन इम्पोर्टेंट फैक्टर कि यूरिक एसिड एक ऐसा कंपाउंड है, यूरिक एसिड is a compound similar to purines found in nucleic acid, ठीक है. और हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि हमारा सबसे ज्यादा टॉक्सिक कौन सा है, अमोनिया है, और लीस्ट टॉक्सिक जो है वो यूरिक एसिड है. अगर यूरिया का कॉन्सेंट्रेशन हमारे ब्लड में कितना होता है, नॉर्मल ब्लड यूरिया लेवल हमारे ब्लड में कितना होता है, तो इट्स यूजुअली रेंजेस फ्रॉम 8 to 26 milligram per 100 ml of blood, ठीक है, per 100 ml of blood. This is all about the three major excretory products.
Now I will share one screen with you, जहां पे हम देखेंगे और भी बहुत सारे examples related to this. ये तो दूसरा है, ये नहीं करना अपने. Just a minute, कुछ तो problem हो गया है. Share the screen. Photos, file, gallery. Is the screen visible? Yes, ma'am. So you can easily see here amenotelism, ureotelism, uricotelism. तो वो जो animal होगा उसको हम बोलेंगे amenotelic, ureotelic and uricotelism. अभी देखो यहाँ पे बहुत सारे examples लिखे हैं. हमने क्या लिखा? हमने simple examples लिखे कि many bony fishes, aquatic amphibians and aquatic insects. Along with that, there is protozoans, amoeba and paramecium. They also excrete ammonia. Along with that, sponges. ये भी जब आप एनिमल किंगडम पढ़ोगे वहां मिलेगा आपको देखने के लिए. स्पॉन्ज का एक एग्जाम्पल है साइफॉन. स्नाइडेरियन जिसको हम सिलेंट्रेटा भी बोलते हैं उसका एग्जाम्पल है हाइड्रा. लिवर फ्लू, टेप वॉर्म, एस्कैरिस, निरिस, अर्थ वॉर्म, लीच, प्रॉन, पिला, बोनी फिशेज, एम्फीबियंस, टैडपोल, क्रोकोडाइल, ये सब एमेनोटेलिज्म है. जो भी एक्वेटिक एम्फीबियंस है, एक्वेटिक इंसेक्ट्स है, वो सब इसमें आ जाएंगे. यूरियोटेलिज्म तो सबसे पहले तो आपका मैमल्स एग्जाम्पल है, मैन है. उसके अलावा क्या है? कार्टिलेजनियस फिशेस, क्योंकि इधर हमारे बहुत सारे बोनी फिशेस आ चुके हैं. बट यहाँ देखो तुम अर्थवर्म है. अर्थवर्म के लिए है कि अर्थवर्म और बोथ, यस दे हैव ड्यूअल मोड ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट. व्हेन अर्थवर्म इज प्रेजेंट एट अ प्लेस वेयर देयर इज एक्सेस अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर तो वो अमोनिया एक्सक्रीट करता है. बट व्हेन दे आर प्रेजेंट इन अ प्लेस वेयर देयर इज अ स्कार्सिटी ऑफ वाटर, लेस वाटर अवेलेबिलिटी, देन दे बिकम यूरियोटेलिक. क्लियर? तो अगर कोई क्वेश्चन आता है हमारे एग्जाम्स में कि एक ऐसा एनिमल बताओ जो ड्यूअल है, जो ड्यूअल बिहेवियर शो करता है, ड्यूअल एक्सक्रीशन करता है, तो उसका एक एग्जाम्पल तुम्हारा अर्थवर्म्स होता है. नॉर्मल कंडीशन में इन अवेलेबिलिटी ऑफ एक्सेस ऑफ वाटर दे excrete ammonia, but they can also excrete urea in drier atmosphere or drier surroundings. तो यहाँ पे लिखा है amenotelic and ureotelic. आप जब note बनाओगे तो उसके नीचे लिख देना ammonia in presence of excess water and ureotelic in drier environment, dry condition. Clear? Cartilaginous fishes. कार्टिलेजनियस फिशेस का एग्जाम्पल तुम्हारा शार्क है, इलेक्ट्रिक रे है, जिसमें अभी हम यूरियोटेरिक में मैंने आपको शार्क का एक एग्जाम्पल दिया था कि इन द किडनी मैट्रिक्स दे स्टोर स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिया इन ऑर्डर टू मेंटेन द ऑस्मोलैरिटी विद ऑफ द सी वॉटर. अलॉन्ग विद दैट देयर इज फ्रॉग, टोड, टर्टल्स, एलिगेटर्स, दे ऑल आर यूरियोटेलिक. जब हम यूरिकोटेलिज्म की बात करते हैं तो इंसेक्ट, तो कॉकरोच आ गया, लैंड क्रस्टेशियंस आ गए, लैंड स्नेल आ गया, लैंड रेप्टाइल आ गया. देखो हर जगह हमने लैंड की बात की है क्योंकि एक्वेटिक भी होते हैं. तो लैंड स्नेल्स, लैंड रेप्टाइल्स, फॉर एग्जांपल लिजर्ड, स्नेक्स, ये सारे यूरिकोटेलिज्म होते हैं बिकॉज फॉर द कंजर्वेशन ऑफ वॉटर. इनको वॉटर की जरूरत नहीं पड़ती है फॉर द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन, एंड दैट्स व्हाई देयर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इज यूरिक एसिड विच इज सेमी सॉलिड और क्रिस्टलाइन एक्सक्रीट. अगर हम यूरिया की बात भी बोलते हैं तो यूरिया भी इज अ वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड. यूरिया इज ऑल्सो अ वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड.
urea is basically produced from ammonia. Ammonia se urea banta hai in the liver. Listen carefully. How this, just a minute, we have to stop this sharing. And I will share this with you all. So basically, if we talk about, all these type of nitrogenous waste, तो हम हमेशा ये बोलेंगे कि यूरिया जो है वो लेस टॉक्सिक है, बट इट्स अ वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड, कंपैरेटिवली लेस टॉक्सिक है. बट हाउ दिस यूरिया इज बीइंग फॉर्म्ड, दिस यूरिया इज बीइंग फॉर्म्ड इन द लिवर फ्रॉम अमोनिया. सो इफ वी हैव टू टॉक अबाउट द यूरिया इन डिटेल, सो यूरिया इज अ वाइट क्रिस्टलाइन white crystalline solid. And how this is being formed, so urea is, bachcha abhi maine bataya tha what is the concentration of urea in blood. So basically the concentration of urea in blood is 8 to 26 milligram per 100 ml of blood. Okay, 8 to 26 milligram per 100 ml of blood. Clear? Yes, ma'am. Okay. So, urea is a white crystalline solid which is less toxic. But from where this urea comes? This urea comes from ammonia. Ye ammonia se hi bante hai hamare body mein. And where it is being formed? This urea is formed in liver. Liver mein banta hai. Aur liver se wo किडनी में जाता है एंड इज बीइंग एक्सक्रीटेड आउट फ्रॉम द बॉडी इन द फॉर्म ऑफ यूरिन. यूरिन के फॉर्म में ये किडनी इसको रिलीज करता है आउट ऑफ द बॉडी यूरिन के थ्रू. सो हाउ, इफ द क्वेश्चन कम्स, अगर आपको यूरिया का वो पता है, फॉर्मूला पता है, तो हाउ इन द लिवर दिस यूरिया इज बीइंग फॉर्म, दिस यूरिया इज बीइंग फॉर्म फ्रॉम अमोनिया. ये अमोनिया से बनता है, अमोनिया का फॉर्मूला होता है. अमोनिया का फॉर्मूला होता है NH3, यू ऑल नो. सो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया कंबाइन्स विद कार्बन डाइऑक्साइड एंड ATP molecule and water molecules. 3 ATP आएगा जब हम इसको balance करेंगे and it forms ammonia. Ammonia का formula होता है NH2CONH2. This is the formation, this is the formula of urea. And where urea is formed? This urea is formed in the liver. यूरिया के साथ रिलीज होगा, एटीपी कन्वर्ट हो जाता है एडीपी में, फॉस्फेट रिलीज करता है, तो टोटल 4 फॉस्फेट इनऑर्गेनिक आयन रिलीज होते हैं, एज वेल एज एएमपी भी रिलीज होता है. तो क्वेश्चन एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं कि यूरिया हाउ इट्स बीइंग फॉर्म, इट्स बीइंग कन्वर्टेड इन द लिवर. हम पढ़ेंगे आगे, हम पढ़ने वाले हैं यूरिया साइकिल किस तरह से ये साइकिल चलता है. तो बेसिकली फ्रॉम द अमाइनो एसिड, फ्रॉम द अमोनिया urea is being formed, and where? In the liver. These are the 3 important things. This is your ammonia. And how this urea is being removed? It's being carried from the liver to the kidney, and through the urine, it's being removed from the body. Clear? Yes, yes. Okay. Okay. So now, apart from these major nitrogenous waste, अगर हम बात करें तो बहुत सारे minor, ma'am, can you please show the last slide? बच्चे मैं अभी तो कैसे जाऊं? I will share the मतलब ये images मैं आपसे share करने वाली हूँ, वहाँ पर आप बहुत अच्छे से देख पाओगे. Okay? Okay, ma'am. Okay. Now, apart from these, हमने क्या क्या पढ़ा? हमने पढ़ा अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड, जेंथीन, अमाइनो एसिड्स, गुआनिन, ये सारे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं. बट इसके अलावा भी कुछ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं
जो कि डिफरेंट बर्ड्स में मैमल्स में रिलीज होते हैं. सो बाय द पार्शियल कन्वर्जन उनका डिफरेंट कंजन में कन्वर्जन होता है जिसकी वजह से वो रिलीज होते हैं. तो अदर नाइट्रोजनस वेस्ट क्या क्या है क्योंकि क्वेश्चन आ सकते हैं. तो वी विल ऑल्सो डू दैट कि अदर नाइट्रोजनस वेस्ट क्या क्या है. तो लेट्स अदर मैम स्क्रीन इज नॉट फुली विजिबल. Screen is not visible. Just a minute, bachcha. No, ma'am, it is visible. Ma'am, half side only. Ma'am, half side is only visible. Half side is visible. Yes, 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 yes. Just a minute. ये note कर लिया है ना तुम लोगों ने. मैं ये screen हटा रही हूँ क्योंकि फिर मेरे को problem. No, ma'am. नहीं किया है. Just a minute. Ma'am, बाकी था. अभी ठीक है आगे स्क्रीन. यस मैम. यस मैम. सो नाउ वी विल टॉक अबाउट दिस. इसके बाद हमें पढ़ना है अदर नाइट्रोजनस वेस्ट. तो हम करेंगे अदर नाइट्रोजनस वेस्ट. तो लेट अस डू अदर नाइट्रोजनस वेस्ट. So, other nitrogenous genus waste. MCQs में ये words, ये नाम होते हैं इसलिए ये हमें पढ़ना जरूरी है. तो we will do that. जो first हम करने वाले हैं other nitrogenous waste में, that is your TMO. That is your T MO. मैं बताऊंगी ये TMO का फुल फॉर्म क्या है. इसका फुल फॉर्म है ट्राई मिथाइल अमीन ऑक्साइड. TMO ट्राई मिथाइल अमीन ऑक्साइड. So this nitrogenous waste is found in certain mollusks and crustaceans. हर animals में नहीं मिलता है, but in certain marine mollusks में ये देखने के लिए मिलता है, certain fishes में भी देखने के लिए मिलता है. तो what they do, they first form trimethyl amine. अब अगर amine बन रहा है तो ये amine, ये trimethyl amine भी कहाँ से बनेगा. It's been formed from the ammonia by a process known as methylation. मतलब ammonia में methyl group add किया जाता है. So basically certain marine mollusks from trimethyl amine from their ammonia. TMO किसमें मिलता है. In certain marine mollusks. Crustaceans, teleost fish. अभी confused मत हो जाना कि ये teleost fish क्या होता है. ये आपको सिर्फ example याद रखना होता है. It's a type of, it's a different type of a fish, but ये भी aquatic ही है. Teleost fishes. ये तीन different examples हैं जिसमें TMO हमें मिलता है. So basically these three different groups First form, trimethylamine. अभी oxidation नहीं हुआ है, अभी oxide नहीं बना है. First step जो होता है वो होता है methylation. That means first step, अगर इसको मैं दो step में convert करूं तो first step होता है methylation. Methylation में क्या होता है, ammonia is methylated, मतलब methyl group उसमें add किया जाता है and forms trimethylamine.
ये बनाता है वो. देन दिस ट्राइमिथाइल एमाइन, दिस ट्राइमिथाइल एमाइन, it will oxidize, it undergoes oxidation reaction to form trimethylamine oxide. It undergoes, the second reaction kya hoga? Oxidation. Oxidation. And it will form trimethylamine oxide. TMO. Trimethylamine oxide. Ye form karta है फॉर एक्सक्रीशन. तो ये जो डिफरेंट मराइन मोलस्क है, क्रस्टेशियंस है, देयर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इज टीएमओ, दैट इज ट्राइमिथाइल अमाइन ऑक्साइड. दे एक्सक्रीट द मेटाबॉलिक वेस्ट. ये भी क्या होता है, दिस ऑक्साइड इज सॉल्युबल इन वाटर बट नॉन टॉक्सिक. ये टीएमओ जो होता है, इसकी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है कि ये नॉन टॉक्सिक होता है. This TMO is non-toxic in nature. बिल्कुल भी toxic नहीं होते. And yes, they are soluble in water. They are definitely soluble in water, but it's non-toxic. So अगर इसको soluble in water है, इसका मतलब कि large amount of this compound is also stored in their body, in the body of the fishes. Teleostophis. ये फिश जो है, इसके बॉडी में ये लार्ज अमाउंट में स्टोर भी होता है. क्यों स्टोर होगा? इन देयर बॉडी फॉर ऑस्मो रेगुलेशन. जैसे कि शार्क के बॉडी में स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिया स्टोर होता है इन द किडनी मैट्रिक्स इन ऑर्डर टू स्टोर द ऑस्मोलैरिटी. Like that only. क्योंकि अगर TMO की बात करो तो इसके सबसे इम्पोर्टेंट जो examples है वो टेलियोस्ट फिश ही होता है. ये फिश भी अपने बॉडी में स्टोर करता है स्मॉल अमाउंट, मतलब लार्ज अमाउंट, क्योंकि मराइन है तो बेसिकली मराइन है तो ज्यादा सी वॉटर है तो उसकी ऑस्मोलैरिटी ज्यादा है. तो लार्ज अमाउंट ऑफ दिस कंपाउंड, लार्ज अमाउंट ऑफ this compound is stored in the body for osmoregulation. For osmoregulation. To minimize loss of water and entry of salt. अगर आपको याद होगा तो हमने first class में पढ़ा था movement of water and salt. Do you remember कि marine animals किस तरीके से करते हैं? तो वही चीज यहाँ है कि जो ये हमारे marine animals हैं जो excrete करते हैं nitrogenous waste in the form of TMO, they also store this compound in their body for osmoregulation. After this, we will talk about two another important. After this. इसके बाद हम बात करेंगे टू इम्पॉर्टेंट अदर नाइट्रोजिनस वेस्ट. वन इज योर ऑर्निथुरिक एसिड एंड द अदर वन इज योर हिपुरिक एसिड. इन दोनों में डिफरेंस क्या है पहले मैं वो बताऊंगी, और किस चीज के मेटाबॉलिज्म से ये फॉर्म होते हैं मैं वो बताऊंगी. स्पेलिंग मैं नॉर्मल लिखती हूँ ताकि आपको समझ में आए. ऑर्निथुरिक एसिड, ठीक है. इट्स बीइंग फॉर्म्ड इन द बर्ड. ये बेसिकली बर्ड्स में आपको मिलेगा, बर्ड्स. एंड द सेकेंड वन इज योर हिपुरिक एसिड विच इज फॉर्म फाउंड इन मैमल्स. हिपुरिक एसिड मैमल्स. एंड दीज टू प्रोडक्ट, दीज टू मेटाबॉलिक वेस्ट आर फॉर्म ड्यूरिंग द फैट मेटाबॉलिज्म. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको रिमेम्बर करना है. तो बेसिकली जब भी फैट का मेटाबॉलिज्म होता है, लिसन टू मी वेरी केयरफुली, जब भी फैट का मेटाबॉलिज्म होता है तो दे रिलीज बेंजोइक एसिड. मैं ऐसे लिखती हूँ सिंपल वे में ताकि आपको समझ में आए. ऑर्निथुरिक एसिड ये बर्ड्स में पाया जाता है, हिपुरिक एसिड ये मैमल्स, एंड बोथ आर रिलेटेड टू फैट मेटाबॉलिज्म. इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं ऐसे लिख रही हूँ. यहाँ पर भी फैट मेटाबॉलिज्म होता है
और जब ये हिप्पोरिक एसिड मैमल्स में बनता है तो ये भी फैट मेटाबॉलिज्म. Whenever there is fat metabolism, so the product of fat metabolism is benzoic acid. Clear? Yes, ma'am. Benzoic acid. So यहाँ भी benzoic acid बनेगा और यहाँ भी benzoic acid बनेगा. But अगर दोनों के पास benzoic acid बन रहा था तो दोनों का nitrogenous waste नाम भी same होना चाहिए, तो फिर difference क्यों है? Because they combine with the different amino acid. In case of ornithuric acid that is being found in the birds, this benzoic acid, which is a product of fat metabolism, combines with amino acid ornithine. ये benzoic acid जो है, अगर आज आप बहुत ध्यान से सुन रहे हो मेरी बातें, आपको बिल्कुल भी confusion नहीं होगा. This benzoic acid, which is a product of fat metabolism, benzoic acid कहाँ से आया? It's a product. किस चीज का प्रोडक्ट है? फैट के मेटाबॉलिज्म का. दिस बेंजोइक एसिड नाउ कंबाइंस विद अमाइनो एसिड ऑर्निथिन. कंबाइंस विद अमाइनो एसिड ऑर्निथिन, ठीक है. और जब ये ऑर्निथिन के साथ कंबाइन होता है तो इट फॉर्म द ऑर्निथुरिक एसिड. इट फॉर्म्स ऑर्निथुरिक एसिड, फॉर्म्स ornithuric acid. Now, in case of hippuric acid, which is basically found in mammals, it's also a product of fat metabolism. So, yahan bhi benzoic acid release hua hai, but this benzoic acid combines with amino acid glycine. Combines with amino acid glycine, which is less toxic. अगर हम hippuric acid की बात करें तो ये less toxic है as compared to your ornithic acid. तो your hippuric acid is being formed from benzoic acid and that benzoic acid combined with glycine and it's less toxic. Less toxic. तो इससे दो क्वेश्चन आ सकते हैं. अगर किस क्वेश्चन में होता है कि फैट मेटाबॉलिज्म से बनने वाले सम नाइट्रोजिनस वेस्ट, तो वन इज योर ऑर्निथुरिक एसिड एंड द अदर ऑफ योर हिपुरिक एसिड. एग्जांपल्स आपको पता होना चाहिए कि ऑर्निथिन जो अमाइनो एसिड्स है वो बर्ड्स में कंबाइन होता है बेंजोइक एसिड के साथ, तो वो बनाता है ऑर्निथुरिक एसिड. बट जो मैमल्स होते हैं इन विच इट इज इट कंबाइंस विद द अमाइनो एसिड ग्लाइसिन एंड फॉर्म द हिपुरिक एसिड. So these are other metabolic nitrogenous waste. Along with these two, the other important one is your creatine and creatinine. ये आपने जरूर सुना होगा. Creatine and creatinine. ये दो जो चीजें हैं ये phosphate form में. क्रिएटिन एंड क्रिएटिनिन ये हमारे मसल सेल्स में प्रेजेंट होते हैं एज अ क्रिएटिन फॉस्फेट. मसल सेल्स में प्रेजेंट होते हैं एंड आर रिस्पॉन्सिबल फॉर हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स एंड दे ऑल्सो सर्व फॉर स्टोरेज ऑफ बायो एनर्जी लाइक एटीपी. एटीपी के फॉर्म में स्टोर भी होते हैं. तो बेसिकली अगर मैं क्रिएटिन और क्रिएटिनिन के बारे में बात करूं तो दीज मेटाबॉलिक वेस्ट आर प्रोड्यूस्ड फ्रॉम क्रिएटिन फॉस्फेट. क्रिएटिन फॉस्फेट. और ये क्रिएटिन फॉस्फेट कहाँ प्रेजेंट होता है? मसल सेल्स में. मसल सेल्स में. सो बेसिकली क्रिएटिन एंड क्रिएटिनिन इज प्रोड्यूस्ड फ्रॉम क्रिएटिन फॉस्फेट. अब ये क्रिएटिन फॉस्फेट जो हमारे मसल सेल्स में प्रेजेंट है वहां ये आया कैसे? इट कम्स फ्रॉम द मेटाबॉलिज्म ऑफ थ्री इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड. वन इज योर ग्लाइसिन, द अनदर वन इज योर आर्जिनिन एंड द थर्ड वन इज योर मिथियोनिन. इन तीन अमाइनो एसिड से ये बनता है.
सो बेसिकली अगर हमें सिंपल भाषा में समझना है तो ये जो फॉस्फेट है, जो ये क्रिएटिन फॉस्फेट है जो मसल सेल्स में प्रेजेंट होता है, ये कन्वर्ट होता है नाइट्रोजनस बेस क्रिएटिन एंड क्रिएटिनिन में, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगी यहाँ पर कि अगर क्रिएटिन का लेवल हमारे ब्लड में इंक्रीज हो जाता है तो इंक्रीज लेवल ऑफ क्रिएटिन क्रिएटिनिन इंडिकेट्स किडनी डैमेज। अगर क्रिएटिनिन का लेवल हमारे ब्लड में इंक्रीज हो जाता है तो क्रिएटिनिन का लेवल अगर इंक्रीज हो जाता है तो इट शोज किडनी डैमेज। इट्स एन तो हम कैसे ब्लड टेस्ट करके बता सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। अगर हमें कुछ प्रॉब्लम होता है और हम डॉक्टर को विजिट करते हैं तो डॉक्टर नॉर्मली ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट कराते हैं, तो यूरिन टेस्ट से हमारे वेरियस जो नाइट्रोजनस वेस्ट है अलॉन्ग विद द यूरिया हमारे बॉडी में भी स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिक एसिड भी रिलीज होता है बाय न्यूक्लिक एसिड मेटाबॉलिज्म, बट उसके साथ साथ अदर नाइट्रोजनस वेस्ट क्रिएटिनिन भी है। बट अगर हमने यूरिन टेस्ट कराया और देखा कि क्रिएटिनिन का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया है, सो इट्स एन इंडिकेशन ऑफ किडनी डैमेज, क्लियर। सो एन इंक्रीज इन क्रिएटिनिन विच इज आल्सो अ मेटाबॉलिक वेस्ट नाइट्रोजनस मेटाबॉलिक वेस्ट इंडिकेट्स इंक्रीज लेवल इंडिकेट्स किडनी डैमेज। और ये मसल सेल्स में क्यों प्रेजेंट होता है इन द फॉर्म ऑफ क्रिएटिन फॉस्फेट, बिकॉज फॉर द स्टोरेज ऑफ एनर्जी एटीपी हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स एक्सक्रीट करने के लिए। ये क्रिएटिनिन जो रिलीज हो रहा है क्रिएटिनिन जो बन रहा है वो भी हमारा बॉडी पास करता है एक्सक्रीट आउट करता है बॉडी थ्रू द यूरिन यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट करता है। बट इफ पूरा एक्सक्रीट नहीं हो जाता है एंड इंक्रीज होते रहता है इसका कॉन्सेंट्रेशन ब्लड में, देन इट्स अ इंडिकेटर ऑफ किडनी डैमेज। फॉर एग्जांपल यूरिक एसिड जो है वो भी अगर एक्सक्रीट नहीं होता है और यूरिक एसिड का सिंथेसिस ज्यादा होने लगता है हमारी बॉडी में तो वो यूरिक एसिड डिपोजिट्स होते हैं एट द वेरियस जॉइंट्स ऑफ योर बॉडी एंड इट्स लीड्स टू अर्थराइटिस गाउटी अर्थराइटिस एंड विच रिजल्ट्स इन ट्रिमेंडस पेन। बहुत ज्यादा पेन होता है डिफरेंट जॉइंट्स में, आपने सुना होगा किसी भी ओल्ड एज पीपल को कि बिकॉज ऑफ द गाउट्स बिकॉज ऑफ द अर्थराइटिस आपको ना वहां पर बोन्स जो है ना वो ऐसे बाहर की तरफ निकले हुए दिखेंगे। देखा है कभी किसी को पेशेंट को ऐसा नहीं देखा? तो अगर आपको ऐसा देखने के चांसेस मिलते हैं या फिर आप देखना बुक्स में तो आपको देखेंगे कि जो ये जॉइंट्स है ना डिफरेंट फिंगर्स के या फिर जहां पर हमारे बोन्स हैं तो देखा कि बोन्स क्लियरली विजिबल होते हैं फ्रॉम द आउटसाइड और बड़े बड़े से दिखते हैं गांठे बन जाती है। अगर मैं हिंदी में आपको एक्सप्लेन करूँ ना कि इसका गाउट का मतलब ही मतलब क्या होता है, जॉइंट्स में डिफरेंट जॉइंट जो होते हैं कार्टिलेज होते हैं वहां पर छोटे छोटे गांठे बन जाती है एंड दैट इज ड्यू टू द डिपोजिशन ऑफ द हायर अमाउंट ऑफ यूरिक एसिड। क्लियर बच्चा? यस मैम। बात आएगी मैमल्स इन मैन, तो इट्स ड्यू टू द डिपोजिशन ऑफ द एक्सेस अमाउंट ऑफ यूरिक एसिड। ओके, नाउ आफ्टर दिस देयर आर सम अदर नाइट्रोजनस बेस्ड, कुछ और भी नाइट्रोजन बेस्ड है। फॉर एग्जाम्पल आपने सुना हो मैम योर वॉइस इज ब्रेकिंग, तो बेसिकली बिलिरुबिन एंड बिलिरुबिन दीज आर इन द लिवर। कैसे बनता है? ड्यू टू ब्रेक डाउन ऑफ वॉर्न आउट आरबीसी। यस, आरबीसी जब भी ब्रेक डाउन होता है वॉर्न आउट आरबीसी ब्रेक डाउन होते हैं तो वो रिलीज करते हैं बाइल पिगमेंट्स इन द लिवर एंड दैट इज योर बिलिरुबिन एंड बिलिरुबिन। दे आर एक्सक्रीटेड थ्रू बाइल। इन जॉन्डिस लेवल ऑफ बिलिरुबिन जो होता है वो ब्लड में हाई हो जाता है एंड बिकॉज ऑफ दैट इट रिजल्ट्स इन येलोइश स्किन। कभी देखा है जॉन्डिस के पेशेंट को व्हाइट आई
आपके नेल्स भी येलोइश दिखने लगते हैं अगर आप बहुत क्लियरली, तो आपके स्किन भी येलोइश दिखने लगते हैं अगर आप अपने आईज के आईलिड्स को थोड़ा सा डाउन करके ऑब्जर्व करोगे तो वो बहुत ज्यादा व्हाइट दिखेगा इन केस ऑफ जॉन्डिस बिकॉज ऑफ द लेवल ऑफ बिलिरुबिन इज हाई इन द ब्लड. क्योंकि जॉन्डिस में क्या होता है, टिपिकल लिवर, तो लिवर में जो ब्रेकडाउन होता है हमारे आरबीसी का, वॉर्न आउट आरबीसी का, वो बहुत ज्यादा ब्रेक डाउन हो रहा है बट उतना ज्यादा एक्सक्रीट नहीं हो रहा है, तो इट स्टार्ट डिपोजिटेड इन द ब्लड. तो लेवल ऑफ बिलिरुबिन इन द ब्लड इंक्रीजेस, ब्लड में डिपोजिट तो नहीं होगा बट लेवल इन द ब्लड इंक्रीज होने लगता है, रिजल्टिंग इन येलोइश स्किन, व्हाइट आईज. तो अलॉन्ग विथ क्रिएटिन एंड क्रिएटिनिन देयर आर अदर इम्पोर्टेंट नाइट्रोजनस वेस्ट ऑल्सो, दैट इज योर बिलिरुबिन. Bilirubin and Wordin. These are the bile pigments. These are. It will be fifth one. Yes, bacha. Ma'am, iski serial number fifth aega. फिफ्थ आएगा. ओके, सो बाइल पिगमेंट्स हैं ये. बाइल पिगमेंट्स और ये कैसे बनते हैं, इट्स बीइंग फॉर्म्ड इन लिवर बाय ब्रेकडाउन ऑफ वॉर्न out RB bile. But important example hai, kya hai example, jaundice. In case of jaundice, the concentration or the level of bilirubin is high in the blood. In case of jaundice, level of bilirubin is high in blood, resulting in yellowish skin, white eyes, etc. Okay, so this is all about the various nitrogenous waste. Kisi ko kuch puchna hai aaj ki class se related? Stop the recording. These 5 minutes